हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरे किचन में स्वागत है। आज हम लोग बनाएंगे आम रस का मीठी पूरियाँ, जो बहुत ही खाने में बहुत ही टेस्टी है, स्वादिष्ट है और हेल्पफुल भी है। तो चलिए इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए हमें 3 कटोरी गेहूं का आटा चाहिए जो मैंने लिया है। 1 कटोरी आम रस चाहिए जो आम का पल्प मैंने निकाल कर रखा है। और हमें चाहिए ½ टीस्पून नमक। और ये है सौंफ पाउडर जिसे मैंने थोड़ा सा दरदरा पीस लिया है। ये है पाउडर शुगर जो 2 टेबलस्पून चाहिए। और ये ½ टेबलस्पून छोटी इलायची का पाउडर। और ये तेल तलने के लिए और हमें थोड़ा सा आटा मलने के लिए भी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग आम रस का पूरियाँ बनाना शुरू करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग आटा बनाना शुरू करें। आटा में पहले पाउडर शुगर डालते हैं जो 2 टेबलस्पून है। फिर हम उसमें नमक डालेंगे जो थोड़ा सा चुटकी भर है। फिर उसमें इलायची पाउडर जाएगा। फिर उसमें सौंफ पाउडर जाएगा। और उसमें 2 टेबलस्पून तेल भी जाएगा। इस सबको पहले हम ऐसे मिलाते हैं, चम्मच से थोड़ा सा मिलाएंगे। ऐसे थोड़ा थोड़ा मिला लेंगे। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स एक साथ मिल जाए जैसे 2 मिनट के लिए ऐसे मिलाएंगे। अभी हमारा 2 मिनट हो गया है। अभी हम मैंगो पल्प मिलाएंगे। उसमें मैंगो पल्प थोड़ा थोड़ा करके हम लोग मिलाएंगे। अभी हम उसे हाथ से हमको मलना पड़ेगा क्योंकि अभी हमारा आटा गूंद चुका है। अभी हम उसको थोड़ा सा उसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाकर उसे 15 मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। उस 15 मिनट में हमारा आटा सेट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग पूरियाँ बनाना शुरू करेंगे। हमने अभी उस पर तेल लगा दिया है। अभी हम उसे 15 मिनट के ढक कर रखेंगे। अभी हमारा 15 मिनट हो गए हैं। अभी हम लोग ढक्कन खोलकर देखते हैं आटा कैसा बना है। हमारा आटा अच्छे से सेट हो गया है। हमने इस आटे को गूंदने के लिए 1 कटोरी मैंगो पल्प और 2 टेबलस्पून पानी का यूज़ किया था। अभी हमारा आटा अच्छे से सेट हो गया। थोड़ा सा अभी हम लोग इसे ऐसे और थोड़ा सा भूनकर सॉफ्ट करेंगे। फिर उसका छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर पूरियाँ। और हम पूरियाँ तलने के लिए कढ़ाई में तेल लगा दिया है। तेल डालकर तेल गरम हो रहा है। अभी हम लोग पूरियाँ उसमें तलेंगे। तेल अभी गरम हो गया है। हमें गरम तेल ही चाहिए, नहीं तो पूरियाँ फूलेगी नहीं। अभी हम लोग छोटी छोटी लोइयाँ बनाते हैं। इसे थोड़ा सा ऐसे दबाकर रखेंगे हम लोग। थोड़ा सा तेल लेकर हमें उसे बेलना है। अभी हम लोग देखते हैं हमारा तेल गरम हुआ है कि नहीं। छोटी सी एक डालेंगे आटा का। अभी वो फूल कर ऊपर आ गया, मतलब हमारा तेल गरम है। इधर मैंने पूरियाँ बेल कर रखा है। अभी एक एक करके हम लोग डालेंगे। उसे ज़्यादा हाई पर नहीं डालना है, फ्लेम को मीडियम में रखना है, नहीं तो हमारी पूरियाँ कच्ची रह जाएगी अंदर से। देखिए कितनी अच्छे से पूरियाँ फूल गई है। थोड़ा सा लाइट ब्राउन कलर उसका करना है। उसके बाद उसे निकालना है। थोड़ा सा ऐसे करने से तेल जो एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाएगा और हमारा पूरी अच्छा रहेगा। जब भी पूरी फूलने के लिए ऐसे तेल थोड़ा सा ऐसे डालेंगे तो पूरी अच्छे से फूलेगी हमारी। और फ्लेम को मीडियम में रखना है। ज़्यादा हाई पर रखेंगे, ज़्यादा हायर पर रखेंगे तो हमारी पूरियाँ जल जाएगी। तो मीडियम फ्लेम पे पूरियों को तलना है। लीजिए अभी हमारा तैयार हो गया आम रस का पूरी।